Rahmanir Rahim, welcome to the 20th lecture of this public and policy analysis course. As we gradually move towards the last phases of our classes of this public policy analysis class, and as I mentioned, I believe I mentioned in the last lecture that we now will be moving toward lots of examples. Of course, there are one or two more topics that I'd like to cover, including the cost benefit analysis and an illustration of some strategies through the use of game theory. We discuss some very briefly. We discuss game theory briefly, but game theory itself is a large field. It's a substantial part of economics and other sciences too. For example, military sciences. So we'll be looking at it more deeply than before. We'd be discussing it more, and I'll be giving you a few more examples from the real world, as I used to do, as I am doing as the course progresses and as I have been doing from the very start. But anyway, let's stick to this lecture first, and let's see what's was on the previous lecture. First one was the concept of elasticity. We went through the simple concept. We went through the applications too, but what is important is that you have a basis of it. So why do we need elasticity at all? We have the simple demand and supply framework. Do we need elasticity? And the answer was that yes, we do need elasticity, for the simple reason that it lets us compare changes across different natures of commodities and products, commodities or products. I gave you the example of wheat and oil. By nature, they are different, and they are used for different purposes, but the price of one tends to have an impact upon the price of other. So what elasticity does is it helps us compare the changes, the variation, the percentage variations across different sets of commodities or goods, which cannot be done by simple graphical analysis. And more importantly, it gives us a number. We can come up with a number that suppose if there is this much percentage change in the prices of petrol, then there is this percentage change, 3%, 5%, 7% or whatever, in the consumption of wheat. So what we are doing over here is getting a number. And mind you, as far as policy making is concerned, numbers are very important. You need to have some kind of number. In the case of elasticity, it is both the number and the very concept that is pretty important to understand. So this was the very basic concept of elasticity, and then we had the elastic and inelastic demand curves. And we went through this graphical illustration. I told you that how to recognize a simple elastic and inelastic demand curve. And it was that if the percentage change, not just demand curve, but also supply curve, inelastic and elastic supply curves too. So what's an elastic supply or demand curve? How do you figure that one out? Well, it's hopefully you would have learned by now that by watching the last lecture that it's easy. If the percentage change in price is matched in response to a percentage change in price, there is less than that percentage change, there is more than that percentage change of price, percentage change in quantity supplied or quantity demanded, then that curve, demand or supply curve, that is elastic. But in contrast, if suppose there is a change in price and the resulting change in the quantity demanded or supplied, it is less than the change in price, then that curve, demand or supply curve, that is inelastic. So over here, what you need to keep in mind is the numbers, the how much change
So if there is a 5% change, what's the resulting change? That would tell you if the curve is elastic, inelastic or not. Graphical importance of elasticity to all important matters of taxation. I drew a few graphs and showed you through those graphs and making those rectangular areas again. And cases of elastic demand and elastic supply curves, how do we graph that? It's very basic stuff. You don't need to be very exact about it. When it comes to public policy, nobody is going to ask you to draw those curves. No, I hope not. But you at least need to get an idea of how it comes about, what it is about, because you need to have the basis for that, right? You need to have the basis for understanding what this stuff is and how it is done. So we went through this graphical importance of elasticity to all important matter of taxation. And after that, one thing we discussed was why petrol is priced so heavily in Pakistan. And the answer was that its demand curve is relatively inelastic compared to other products. Then we went through the article about taxing plastic bags in Ireland and their effect. As far as I am concerned, it was a pretty interesting article. Pretty interesting for the reason that it showed you that tax is not just for the purposes of collecting revenue by the government. People think of tax as just that thing. That's their perception. Yes, that is true. Primarily taxes are for this purpose, but there is this all important role of taxation or taxing which concerns the change in behavior of the people, making them change their behavior towards a certain goal. Now in Ireland, in the article that we read over there, what happened was that when the government imposed a tax on plastic bags, the plastic bags just almost vanished from the market. People stopped using it. Even if they are used, they are used in very low quantities. Their demand suddenly dropped quite a bit. This was environmentally very good policy. It was environmentally friendly because during my talk, I believe I mentioned that when you go around in Pakistan, in every place, in every city, in every locality, you would see all this plastic crap lying around, bottles, plastic bags, and all this kind of stuff. This is hazardous material because it doesn't dissolve in properly in soil, and it can cause harmful effect to the environment. So we need to properly dispose it off, which normally we don't. And once they get stuck in holes, once they get stuck in gutters, the sewers, it's difficult to take them out and clean them. And as a result, you have the choked lines, choked sewers, sewage water flowing out, which is a common sight all over Pakistan. And this is a nuisance, to say the least. It's a problem that we need to get rid of, but nobody seems to be interested in. So this is a matter of public policy too. In the case of Ireland, you saw that how successfully the government imposed a tax just for trying to change the behavior of the people, and they were pretty successful with it. And in the same article, I'm sure you would have also read that in the few other countries, this wasn't so successful. Reason is that there are many different reasons. Certain lobbies like the industrial lobby and the manufacturers have might not have that strong, that much a strong presence in Ireland. That's why the government succeeded in imposing that tax and getting rid of those things. But in other countries like Italy, Italy and a few other European countries, the lobby was pretty strong, and so was the culture was a bit different too. People like carrying stuff in plastic bags, kind of a status symbol for them. You have the plastic bag of a certain large company, certain big company, or a certain, let's say, a brand like Dolce & Gabbana, Christian Dior, that sort of thing. They have their own bags, plastic bags, specially designed for their products and for their shops.
So people like to carry it with them just to show off that, look, I bought something from over there. It's kind of a status symbol. So anyway, that was a very interesting example, of how a policy aimed at cleaning environment worked very well. And then in the end, I remember that I left you with a question. I hope that by now you would have answered that question. And my question was that, given this article, when you've read it, what's your idea of the demand curve for plastic bags? What kind of idea did you come up with? What answer did you come up with? Was it elastic demand curve? Did it prove to be elastic? Did it prove to be inelastic? Or did it prove to be unit elastic, meaning that that was one for one change? As much as the price rose, that was matched by the similar amount, similar percentage in the decrease in use of plastic bags. So I hope you would have come up by with an answer by now, because no, I'm not going to give you an answer, probable answer. I'm going to leave your imagination with that, leave you to imagine it a bit more if you haven't come up with an answer till now. And trust me, you could see this kind of question, or maybe even this question, on your exams. So get a hold of it, think about it, and try to come up with the answer. It's easy. If you have understood the concept of elasticity, this should be a child's play for you. Anyway, let's move ahead to this lecture and the next slide. Goals related to distribution as a rationale for public policy. Now, last time the goal that we studied, which meant that in certain cases there is the public policy comes in, government comes in by default. Gave you the example of Kyoto Protocol and greenhouse gases, where private sector couldn't come up with a solution and the government had to step in by default, by choice or not by choice, but they had to step in. So that was one goal, the Pareto optimality goal that we studied, the comparative framework that we studied. That is one goal which is a rationale for government's intervention in an economy and coming up with a public project or something like something on those bases that one needs to analyze. Then this goal is related to distribution. This is another goal, and probably there are many goals, but this is the one we probably study, and we won't go over to the other ones. What I'm going to do is, with the homework assignments probably, or even with these lectures, I'll give you some complimentary readings. They are a bit old in material, that's why I didn't mention it, that's why I didn't use the book. It was, I believe, the Weimar. It was written by an author named Weimar. It's a pretty famous book, but once I went through this stuff, once I went through all that stuff, it appeared to me that it belonged to a time when things were a bit different. It belonged to 30, 40 years ago, some of the theories, some of what they've written, and it's not easy. That's why I didn't recommend that book. Took stuff from it, tried to make you understand. Some of the stuff is very good, some of the stuff they are not very good at explaining that stuff. It's not easy. So that's why I desisted from asking you to read that book. But there are a few chapters that probably will complement these lectures. One of them is that they have meticulously outlined the goals in quite a bit of detail. Not exactly the goals, but the rationale for intervention of government in economic affairs of a country towards a specific goal, and that is creating a social surplus. So anyway, this distribution of resources is another goal that becomes a rationale for government intervention. So let's go through this and see what it is. Most of today's lecture, I believe, would be just covering this theory, because I want to get I want to finish up on this, and then once we start entering the next lectures onward, I'd probably be going to more towards computing and graphing, that sort of stuff. So anyway,
Let's move ahead. We've already gone through the comparative framework where we read that the culmination or goal of every good public policy should be towards establishing a Pareto optimal framework for the economy. Later on, we analyzed the issue graphically and also talked about taxation as a public policy instrument. Distribution goals under the equity heading. Distribution, whenever you are talking about distribution from the point of view of government or from the point of view of analysis, that's covered under equity criteria. Remember, efficiency is a different criteria, equity is a different criteria. Equity under this distribution goals or distribution of resources, that's covered under equity. Distribution goals is another one of the most important aspects of public policies around the world. The establishment of a welfare state and the enhancement of welfare of the citizens is probably the most important goal for any government governing dispensation. Yes, it is. There is no denying the fact that for any governing dispensation, at least we are assuming that all of them, perhaps falsely, I'm assuming falsely most probably, but at least theoretically we are assuming that every government that comes to power wants to maximize the social potential, maximize the social surplus of people, and try to work towards the welfare state, towards the happiness of people, towards the welfare of the people. Doesn't happen every time. People have their own agendas. In the garb of public policy, they might be doing themselves or a certain group a favor. That happens a lot. But that's the big bad world that we live in. As we discussed in the previous lecture, the private sector does not have either the appetite or the resources to carry out such huge distributional programs. Private sector, yes, they help in charity, they help in small programs, they are involved in it all the time. Not to take the credit away from them, yes, they do that, they're pretty good at it, but the resources that the government possesses and the way it, remember we said that it has a legitimacy, it has a right. So, for example, it has the right to tax us. It can tax me more. If it is taxing me 10 rupees, it can tax me more and make it 20 rupees. Why? Because it has the right, it has the power. And then make that extra, take that extra 10 rupees and distribute it towards the poorer section of the society. So that's a distribution goal. That's kind of a resource distribution, resource transfer from me to another person. This is how it should be. As far as criteria of helping the poor is concerned, and towards welfare, towards the welfare state. Therefore, government comes in by default, just like it came in by default in the question of global warming and greenhouse gases. One of the largest distributional program that has been present since long now is the cash transfer program. They can be either non-conditional, there is no strings attached, no condition attached to it, or conditional cash transfers take place if certain conditions are met. Ab ye isme jo cash transfer programs hote hain hukumat ki taraf se jo mali taawun mali imdad milti hai usme kuch hote hain non-conditional ke unke sath koi condition unke sath koi shart nahi lagayi gayi hoti. लेकिन कंडीशनल कैश ट्रांसफ़र प्रोग्राम भी होते हैं. आजकल जो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पाकिस्तान में चल रहा है वो जो है वो उसमें अब ज़्यादातर एक एलिमेंट आ गया कंडीशनल कैश सपोर्ट का. कंडीशनल बल्कि सारे ही अब कंडीशनल है. प्रोग्राम में कंडीशनल इस तरह है कि वो जो पैसे भेजे जाते हैं माहाना जो कि प्रॉब्ली 1200 रुपये है वो सिर्फ खवातीन कलेक्ट कर सकती हैं, मर्द हजरात नहीं कलेक्ट कर सकते. सो देखें यहाँ पे एक कंडीशन आ गई कि ये कंडीशनल कैश ट्रांसफ़र है और ये काफ़ी टाइम से पाकिस्तान में तो अभी नई नई चीज़ है. ये 2008-09 में शुरू हुआ था लेकिन दुनिया के और ममालिक में देखो कैश ट्रांसफ़र इज़ प्रिटी ओल्ड फिनोमेना. 500 साल पहले चले जाएँ, 700 साल पहले चले जाएँ, कैश ट्रांसफ़र किसी न किसी सूरत में मौजूद थे. हुकूमत से एक गरीब तबके को किसी ना किसी सूरत में मौजूद रहे, किसी ना किसी प्रोग्राम की सूरत में. अनदर प्रोमिनेंट एग्जांपल इन केस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशनल गोल्स इज द प्रोविजन ऑफ डेट और लोन्स एट आइदर नो इंटरेस्ट रेट और वेरी लो इंटरेस्ट रेट्स कंपेयर टू व्हाट द प्राइवेट मार्केट ऑफर्स. दिस इज अनदर
point, or this is another aspect of public policy where the government steps in, where the government sees it necessary that there is a loophole, there is a kind of a gap over here, and we need to come in and fill in this gap. Now, what is this gap? Let's see how is this gap created. In this regard, programs in Pakistan like Zakat and Income Support Program offer loans without any interest rate, with easy installment returns. This couldn't have been performed by the private sector banks, who offer loans at ridiculously high interest rates nowadays. It's around 14% nowadays, and if you if that's what the State Bank of Pakistan, it ये शराय सूद का तायुन होता है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान करती है, बैंक्स खुद ही नहीं करते. नाउ ऐड अप ऑल दोज बैंक्स ओन चार्जेस एंड द इंटरेस्ट रेट दैट फाइनली कम्स अप इज अराउंड समथिंग लाइक 18% 20% व्हिच इज रिडिकुलसली हाई फॉर पुअर एंटरप्रेन्योर्स. गेटिंग लोन्स एट सच हाई रेट इज नॉट एन ऑप्शन सिंस एंटरप्रेन्योरशिप इज वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव वेज टू गेट आउट ऑफ पॉवर्टी. Therefore, the failure to get a loan is loss of that opportunity. अच्छा आप देखें यहाँ पे इसकी importance इस aspect में, ये जो इसका distributional programs का एक aspect है कि उसमें हुकूमत ने कुछ ऐसे program चलाए हुए हैं और पूरी दुनिया में चल रहे हैं, खासतौर पर इस्लामी ममालिक में, कि बगैर सूद के कर्जे दिए जाते हैं, बगैर शराय सूद के, बगैर इंटरेस्ट रेट के कर्जे दिए जाते हैं. पाकिस्तान में भी अब ये ज़कात वगैरह और इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंडर हैं. इस तरह के बगैर सूद के कर्जे जो है वो आपको बैंक कोई प्राइवेट नहीं देगा, नेशनल बैंक भी नहीं देगा. शराय सूद जो है वो तकरीबन 14% है, जो कि तयन की जाती है स्टेट बैंक की तरफ से, लेकिन जब उसमें बैंक के अपने अखराजात और अपना प्रॉफिट वगैरह मार्जिन भी ऐड करें तो ये कहीं 20% जाके बनती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है. अब एक गरीब आदमी जो कि अपना कोई कारोबार लगाना चाहता है, जिसके पास एक आइडिया होता है कि मैं इस तरह का अगर करूं काम तो इससे मुझे मुनाफा मिल सकता है, क्या आपका ख्याल है वो इस शराय सूद पे कर्ज हासिल करेगा? कभी भी नहीं. वो इसलिए क्योंकि अगर वो उसमें अपने एक वेंचर में, अपनी कोशिश में वो कामयाब नहीं होता और उसका बिजनेस जो है नहीं चलता, उसका बिजनेस तबाह हो जाता है या बिजनेस ख़त्म हो जाता है, तो उसको वो कर्जे भी वापस करने, और उन कर्जों पर शराय सूद इतनी अगर ऊपर हो 20% तक, तो एक साल के अंदर इतना कर्जा बन जाता है कि वो बिल्कुल वापस होने के काबिल ही नहीं होता. इसलिए और चूंकि खुद कारोबार अपना करना, एंटरप्रेन्योरशिप या इस तरह की कोई इनोवेशन करना, ये गुर्बत के खात्मे के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है. इसके रिसर्च ने ये साबित किया, तहकीक ने ये साबित किया कि खुद कारोबार करना या इस तरह की कोई एक नई एक इनोवेटिव आइडिया लेके आना गरीबों के लिए गुर्बत से निकलने का एक बहुत ही ज़बरदस्त जरिया है, ख़ासतौर पे लॉन्ग रन में, ज़्यादा अरसे में. तो अगर वो ये कर्जे नहीं हासिल कर सकते अपना वो आइडिया मटेरियलाइज करने के लिए या फिर अपना कारोबार चलाने के लिए, तो दैट इज़ द लॉस ऑफ एन अपॉर्चुनिटी. वो एक मौका हाथ से गया, एक मौका हाथ से गया तो उसकी गुर्बत मज़ीद बढ़ गई. तो देखें यहाँ पर ये एक ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन गोल है कि हुकूमत ने, चले सपोज फॉर एग्जांपल हुकूमत के पैसों से अगर ये प्रोग्राम्स चल रहे हैं ज़कात वगैरह, इनकम सपोर्ट वगैरह, तो उसमें डिस्ट्रीब्यूशनल गोल्स एक सबसे बेहतरीन ये हो सकता है कि बग़ैर सूद के हुकूमत कर्जे ऑफर करे लोगों को, और ये जो गरीब गुरबा हैं उनको कर्जे ऑफर करे कि चलें आप अपना बिजनेस चलाएं, आपके पास कोई अगर आइडिया है, आपके पास कोई बेहतर सोच है बिजनेस चलाने के लिए, आए हम आपको बग़ैर सूद के कर्जे देते हैं. इट कुड प्रूव टू बी वेरी यूजफुल. ठीक है, मतलब वेरिएशन होती है मुल्क से मुल्क में कि कहीं ये बहुत ही सक्सेसफुल हुए, कहीं ये कम सक्सेसफुल हुए, कहीं इतने ज़्यादा कामयाब नहीं हुए, कहीं ज़रा ज़्यादा कामयाब हो गए, लेकिन ये एक बेहतरीन तरीका है, कंसिडर किया जाता है, और ये बात तहकीक ने भी साबित की है. तो अगर प्राइवेट बैंक से तो आप ये तवक्कुल नहीं कर सकते कि वो इतने बग़ैर शराय सूद के वो देगा. दैट इज़ द नॉर्म ओवर हेयर, दैट इज़ द वे द वर्ल्ड वर्क्स. और लेकिन ये गरीब बंदे की बस की बात नहीं है जो कि अपना कारोबार चलाना चाहता है. इसीलिए हुकूमत का एक दरमियान में रोल आ गया बाय डिफॉल्ट, कि चूंकि प्राइवेट सेक्टर वो ये नहीं कर सकता बगैर सूद के कर्जे प्रोवाइड करने के, तो हुकूमत के पास इतने रिसोर्सेज हैं कि वो एक अलग से प्रोग्राम शुरू करके और उसके तहत जो है लोगों को कर्जे दें, दैट इज बगैर सूद के कर्जे दें. तो ये हुकूमत काम कर सकती है, प्राइवेट सेक्टर नहीं कर सकता.
There are two aspects of the distributional side which can contribute towards more efficiency of the system. Pause. Next is there are two aspects of the distributional side which can contribute towards more efficiency of the system. It is through the social welfare function and institutional arrangement for making allocations. अब ये जो distributional policies हैं social welfare function के through और institutional arrangement for making allocations के through, इससे efficiency भी आ सकती है एक system में, इससे efficiency भी create हो सकती है एक system में. Besides being distribution और equity के और ये क्या है social welfare function institutional arrangement. As far as social welfare is concerned, it concentrates on the greatest good for all in terms of social welfare rather than efficiency principle as in Pareto optimality. One of the things that Pareto optimality framework ignores is the initial starting point of individuals. In other words, it ignores the fact that some individuals are better than off than others. अच्छा देखिए, Pareto optimality की हमने जो पढ़ी वो एक comparative framework पढ़ा, उसमें हमने ये पढ़ा कि जो हमने जो कुछ पढ़ा उसमें एक चीज जो मिसिंग थी वो ये थी कि हमने ये कंसिडर की कि किस तरह जो मैक्सिमम वेलफेयर इंक्रीज की जा सकती है, सोशल वेलफेयर या फिर सोशल सेटिस्फेक्शन जो होती है इन टर्म्स ऑफ यूटिलिटी इंक्रीज की जा सकती है, लेकिन हमने इस चीज को नहीं कंसिडर किया गया कि कुदरती तौर पर बाय नेचर सब लोग बराबर नहीं होते इन टर्म्स ऑफ लिविंग स्टैंडर्ड. कुछ जो होते हैं जैसे कहते हैं सोने का चमचा लेके पैदा होना, कि कुछ बहुत अमीर होते हैं, कुछ मिडिल क्लास से होते हैं, कुछ गरीब होते हैं. तो देर इज नॉट एन इवन स्टैंडिंग ओवर हेयर when you are looking at it through the social welfare function. वो इस चीज को रिकग्नाइज करता है social welfare function, के सबकी starting points जो है वो different नहीं है. कोई जरा अच्छा था, कोई बुरे हालात में था, कोई बहुत ही अच्छे हालात में था, ये चीजें वो differentiate करता है. What this framework does differently is that it considers the less fortunate ones too. Remember that the Pareto optimality criterion says that make everybody better off without making everybody worse off, anybody worse off. The social welfare criterion is geared towards making everybody better off. जो Pareto optimality में हमने पढ़ा था principle, वो ये कहता था कि ठीक है, अगर किसी public policy से किसी को फायदा पहुंच रहा है तो that is fine. उस वक्त तक कि किसी और को नुकसान ना पहुंचे, उसका फायदा ना पहुंचे बेशक, लेकिन उसको नुकसान भी ना पहुंचे. जिस पोजीशन पे वो है पहले से था उसी पे रहे, दैट वाज Pareto ऑप्टिमैलिटी. लेकिन ये सोशल वेलफेयर क्राइटेरियन थोड़ा सा डिफरेंट है. वो ये कहता है कि इस तरह नहीं होना चाहिए कि एक मखसूस ग्रुप को जो फायदा मिल गया और दूसरे को नहीं मिला और कहा कि ये ठीक है. नहीं, सोशल वेलफेयर क्राइटेरियन आप इस तरह इसको देख सकते हैं कि ये कहता है कि फायदा सबको होना चाहिए, यानी कि एक मखसूस ग्रुप को हुआ. जिसको फायदा नहीं हो रहा उसको भी फायदा होना चाहिए, कम होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए, मे बी कम होना चाहिए, लेकिन कोई ना कोई फायदा होना चाहिए. दैट इज द सोशल वेलफेयर क्राइटेरियन. द प्रॉब्लम विद कंस्ट्रक्टिंग दिस काइंड ऑफ सोशल वेलफेयर फंक्शन इज दैट ऑब्जर्विंग इंडिविजुअल यूटिलिटीज इज इम्पॉसिबल बिकॉज यूटिलिटी इटसेल्फ इज अ सब्जेक्टिव क्राइटेरियन. अच्छा, अब यहाँ पे ये जो सोशल वेलफेयर फंक्शन है इसकी हम बात कर रहे हैं, इसमें जाहिर है जिस तरह और भी जो प्रोग्राम्स थे, और भी कॉन्सेप्ट्स थे जिनमें यूटिलिटी या सेटिस्फेक्शन आती थी कंज्यूमर की या लोगों की, उसमें एक मसला ये बड़ा था कि यूटिलिटी जो है मतलब सेटिस्फेक्शन, आपको मैं क्या किस तरह मैं आपकी सेटिस्फेक्शन कैसे गेज करूँ या आप लोग मेरी सेटिस्फेक्शन कैसे गेज कर सकते हैं. आपको क्या पता मेरी सेटिस्फेक्शन ना, मैं सेटिस्फेक्शन अपनी नंबर्स में लिखता हूँ कि जी ये सेटिस्फेक्शन 1 से लेकर 10 तक है, तो इसका ये मतलब है कि मेरे ख्याल में अब मैं जो है इस चीज से मैं जितना सेटिस्फाइड हूँ तो 8 नंबर है या 7 नंबर है. नहीं, इस तरह का कोई नंबर नहीं है इसके साथ, देर इज नो नंबर विद इट. इट्स जस्ट अ क्राइटेरिया, सब्जेक्ट क्राइटेरिया कि हाँ मैं सेटिस्फाइड हूँ, मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ. तो ये एक सब्जेक्टिव क्राइटेरिया है, इसका कोई नंबर नहीं है, एम्पिरिक्स नहीं है. तो हाउ वुड यू प्रॉब्लम ये आ जाता है कि जब ये नंबर्स ही नहीं है तो उसके लिए फिर सेटिस्फेक्शन, हर एक की सेटिस्फेक्शन डिफरेंट है, उसको कैसे कंपाइन किया जाए और उसका एक कोई मैट्रिक्स बनाया जाए जो कि हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प कर सकता है, वो नहीं बन सकता. दिस
Problem may be sidestepped by concentrating more on the poor sections. अब प्रॉब्लम तो यहाँ पे है कि यूटिलिटीज का नहीं पता, लेकिन इस प्रॉब्लम को बहुत हद तक खत्म नहीं लेकिन साइड स्टेप किया जा सकता है। साइड स्टेप करने का मतलब है कि इसमें थोड़ा सा इसको साइड पे किया जा सकता है, थोड़ा सा इसको इग्नोर किया जा सकता है, अगर हम सिर्फ हमारे पास उस चीज का डेटा मौजूद हो कि कौन है यहाँ पे हकदार, कौन है यहाँ पे गरीब लोग, गुरबा लोग, तो जाहिर है फिर उनकी सपोर्ट जो करनी है वो ज्यादा हकदार है, उनकी सपोर्ट जो है अगर हम करें उससे ज्यादा उनकी यूटिलिटी में इजाफा होता है, तो ओवरऑल जो यूटिलिटी है उसमें भी अगर उनकी यूटिलिटी इंक्रीज करती है तो जाहिर है ओवरऑल यूटिलिटी भी ज्यादा इंक्रीज करेगी। तो ये एक तरीका कार है टू गेट अराउंड दिस प्रॉब्लम, बट इट्स जस्ट मेथडोलॉजी। सेकेंड, इट इज डिफिकल्ट, इनफैक्ट इट्स डिफिकल्ट for all the society members to agree on a social function. People have different perceptions regarding distribution of wealth and may not favor a transfer from their income to others. Perhaps more important in terms of its long-term impact is the probability that it may work only in short run and important long-run considerations are ignored. For example, educating children as a future investment. जो इस तरह के शॉर्ट बर्स दिए जाते हैं, जिस तरह के अभी मैंने बात की इनकम सपोर्ट की कि मान अब 1200 रुपए दिए जा रहे हैं, 1000 रुपए दिए जा रहे हैं, यू रिकॉग्नाइज कि ये कोई इतने ज्यादा नहीं है, किसी हद तक तो सपोर्ट दे सकते हैं लेकिन ये कोई ऐसा नहीं है कि 10-20 साल में आपके लिए बड़े हेल्पफुल साबित होंगे। और सबसे हेल्पफुल जो चीज़ें साबित होंगी वो एजुकेशन है, हेल्थ है और उनमें इन्वेस्टमेंट करना है, और 1200 रुपए से उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं हो सकती। सो दिस इज वन ऑफ द सेकंड प्रॉब्लम्स विद दिस, सो इट्स काइंड ऑफ अ शॉर्ट टर्म मेजर, इट्स नॉट लॉन्ग टर्म मेजर, दिस इज द सेकंड प्रॉब्लम विद दिस काइंड ऑफ थ्योरीज। द इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट पर्सपेक्टिव इंस्टेड ऑफ अ डिजाइन बेस्ड अपॉन सब्जेक्टिव क्राइटेरिया लाइक यूटिलिटी फॉर द पर्पस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन फोकसेस ऑन रूल्स अंडर इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स फॉर द पर्पस ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। These institutions and institutional rules set the interaction rules among various groups in a society. These then help formulate a combined perspective on questions related to distribution of resources. If all adhere to a general set of institutional rules, then there normally is greater chance of participation. The greater the chance of participation reduces the chance of differences and a good probability of an agreement between various groups. Now, अब ये जो दूसरा institutional arrangement की बात की है, मैंने one of the last lectures, जो पुराने lectures हैं उनमें आपने मैंने इस चीज पे discussion की थी कि institution कोई ऐसा वो नहीं होता कि एक building है और इसे कहा कि हमने ये एक institution है, नहीं, institution एक काम करने का तरीका कार होता है जो कि जिस तरह रिवाज होता है वो एक इंस्टीट्यूशन होता है। यहाँ पे मिसाल के तौर पे बुजुर्गों की आपने देखा होगा कि हमारी सोसाइटी में जो बुजुर्ग अफराद हैं या घर में अपने बच्चों के साथ रह रहे होते हैं उनके एक अपना एक अलग मुकाम है, उनको अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है और बड़े बाअदब तरीके से, तो ये एक इंस्टीट्यूशन है, ये भी ये तरीका कार उनको ट्रीट करने का ये भी एक इंस्टीट्यूशन है, ये कोई मसलन कोई बिल्डिंग नहीं है। तो इंस्टीट्यूशनल रूल्स की जहाँ पे बात आती है ये थोड़ा सा डिफरेंट है वो सोशल क्राइटेरियन वाले से कि उसमें हम लोग ये यूटिलिटी वगैरह नहीं कंसिडर कर रहे हैं, हम लोग इनफैक्ट लोगों को मौका दे रहे हैं कि कोई ऐसे रूल्स सोसाइटी को ऐसे रूल्स वजह करे और गवर्नमेंट उसमें हेल्प कर सके कि जिसमें जो मुख्तलिफ ग्रुप्स है उनकी आपस में इंटरेक्शन हो अंडर दो सेट रूल्स एज इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट्स। जब पार्टिसिपेशन होगी, जब बात होगी, जब एक दूसरे से इंटरेक्शन होगी, तो एक्सपेक्टेशन यही है कि एंड रिजल्ट वुड बी कि एक दूसरे के जो मुख्तलिफ तबकात है वो एक दूसरे के ग्रीवेंसेस या एक दूसरे के मसाइल जो है उनको रिकग्नाइज करेंगे और इस तरह एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग पे, एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग पे आ जाएंगे, एक कॉमन उनकी सोच होगी उस पर आ जाएंगे कि क्या हमारे लिए बेहतर है और किस तरीके से कौन से तरीकाकार जो है उस पर चलना चाहिए, बजाय इसके कि वो कोई इन्फोर्स किए जाए। गवर्नमेंट का रोल है वो उसको फैसिलिटेट कर सकती है, या फिर यह है कि गवर्नमेंट खुद ही एक सोशल क्राइटेरियन बना दे कि जी ये सोशल वो है, हमने एक मैट्रिक्स बना दिया है और बस इसमें जो है इसी के अंडर जो है हम लोग ट्रांसफर्स करेंगे
डिस्ट्रीब्यूशन में जब ये दूसरा व्यू आता है, ये थोड़ा सा उसके मुखालिफ व्यू है, थोड़ा सा उसके अगेंस्ट व्यू है, उससे डिफरेंट है। वो ये कहता है कि नहीं, लेट द पीपल, लेट द डिफरेंट ग्रुप्स, लेट देम इंटरेक्ट विद इन देमसेल्व्स एंड डिफाइन रूल्स बाय देमसेल्व्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉलिसीज, वॉट दे वॉन्ट टू डू, वॉट देयर ग्रीवेंसेज इज, लेट देम डिस्कस दैट, लेट देम डिस्कस इट, कम अप विद समथिंग विच विल eventually be very helpful for the society. That's the institutional arrangement perspective. Now, other than the above, there are other perspectives like fulfillment of human dignity and increasing the quality of opportunities that are advocated for equitable distribution. Now, remember this especially, the equality of opportunity, and the equality of law, human dignity, दीज काइंड ऑफ थिंग्स, ये लोगों को कोई इतनी अपील नहीं करती, लोगों को कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं नजर आती, लेकिन बट दिस इज मोर देन इम्पॉर्टेंट। फॉर एग्जाम्पल टेक द इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी क्राइटेरियन। जब एक जगह पे एक मुल्क में सबके लिए अपॉर्चुनिटीज एक जैसी होंगी, अगर कोई मौका आ रहा है तो हर बंदे की जो पहुंच है उस तक, उस मौके तक, उसको इस्तेमाल करने की, उसको यूटिलाइज करने की, उस मौके को, वो एक जैसी है, तो ये एक बड़ी इक्विटेबल, एक फेयर सोसाइटी होती है जिसमें डिस्ट्रीब्यूशनल गोल्स जो है वो आसानी से अचीव किए जा सकते हैं, चाहे वो अमीर का बच्चा हो, चाहे गरीब का बच्चा हो, चाहे जो बहुत बड़े अफसर का बच्चा हो, या फिर उससे लोअर तबके, क्लर्क लेवल का, या उससे भी लोअर तबका, या जो मतलब वो दूसरे, मिसाल मैं कहने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि एक बड़ा ऊपर का तबका, एक नीचे का तबका है। अगर हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी पब्लिक पॉलिसी आती है अगर हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी पब्लिक पॉलिसी आती है कि जिसमें मौके बन रहे हैं, मौके क्रिएट हो रहे हैं, तो बेहतरीन उसमें तरीकाकार ये होगा कि इस चीज को इंश्योर किया जाए, इस चीज को इंश्योर किया जाए कि वो मौका हर एक की दस्तरस में है, इक्वली, मसावी तौर पर, जिसे कहते हैं कि दे हैव एन इक्वल अपॉर्चुनिटी, डजंट मैटर विच रेस दे बिलोंग टू, डजंट मैटर विच क्लास दे बिलोंग टू, डजंट मैटर विच रिलीजन दे बिलोंग टू, बट एज ह्यूमन बीइंग एंड कंसिडरिंग देयर डिग्निटी, इट इज देयर राइट दैट एवरीबॉडी इन अ कंट्री एज द सिटीजन ऑफ द कंट्री शुड हैव एन इक्वल अपॉर्चुनिटी टू दैट इक्वल अपॉर्चुनिटी टू मेक यू टू यूटिलाइज that opportunity presented by a public policy or arising out of any other circumstances. That is, people don't realize the importance of it, but that fair society or the perception of fairness, they go a long way in making a society better. Jo achhi societies hain, industrialized ya jinhe aap kehte hain advanced societies, wahan pe ye equality of opportunity jo hai iska bada khyal rakha jata hai. Zahir hai wahan pe bhi misale hain कि उसमें कुछ लोग, कुछ मखसूस तबका जो होते हैं उनका असर बहुत होता है, लेकिन नॉर्मली वहाँ पे इस चीज़ का कि लोग एक सेम पेज पे हों, सबके लिए मौके अगर हैं तो सबके लिए मसावी मौके हों, तो इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखा जाता है। नो वंडर वो बड़ी अच्छी उनकी सोसाइटीज, दे आर फंक्शनिंग वेरी वेल। नाउ दैट वी गॉन थ्रू द वेरियस मेथड्स एंड एम्ड एट मैक्सिमाइजिंग सोशल वेलफेयर, लेट अस गो थ्रू सम ऑफ द मेथड्स दैट आर यूज्ड टू गेज द वेलफेयर ऑफ द सिटीजंस ऑफ अ नेशन। अच्छा, अब हमने ये दो तीन मेथड्स टू स्टडी कर लिए विच आर एम्ड एट मैक्सिमाइजिंग सोशल वेलफेयर। अब सोशल वेलफेयर को मेजर कैसे करेंगे, क्यों इसको मेजर करने का क्राइटेरिया है, और अगर है तो वो क्या है, उसको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल है, उसको मेजर करने के लिए ओवर टाइम बहुत से क्राइटेरिया इस वजूद में आए, कुछ मैक्रो लेवल के हैं, कुछ माइक्रो लेवल के हैं, उससे उसको देख के उनसे जो नंबर हासिल किए जाते हैं, उनसे जो ऑब्जर्वेशंस की जाती हैं, उसको देख के हम पॉलिसी मेकर्स ये डिसाइड करने की कोशिश करते हैं कि आया जो हमारी पॉलिसीज है उससे वेलफेयर बढ़ी है, नहीं बढ़ी, या अगर नहीं बढ़ी तो किस तरीके से बढ़ाया जा सकता है, क्या कोई ऐसी पॉलिसी खास है कि जो इसके थ्रू हम लोग ये बना सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। एनीवे
most of these major indicators are macroeconomic in nature and these try to gauge welfare through growth of income. अच्छा, अब ज़्यादातर जो है वो मैक्रो लेवल के हैं. मैक्रो लेवल पूरे एक मुल्की लेवल की बात की जा रही है, माइक्रो लेवल वो फर्द और घर की सतह पे बात की जाती है. मैक्रो लेवल मैक्रो इकोनॉमी जो इसमें मुख्तलिफ किस्म के इंडिकेटर्स होते हैं, GDP, अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन, ग्रोथ ऑफ एन इकोनॉमी, सेविंग, इन्वेस्टमेंट, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स, ये इस तरह की चीज़ें जो होती हैं ये मैक्रो इकोनॉमी का हिस्सा है, मैक्रो इकोनॉमिक्स का हिस्सा है. एंड इसमें भी कुछ ऐसे इंडिकेटर्स हैं, इसमें कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको एज ए इंडिकेटर फॉर वेलफेयर इस्तेमाल किया जाता है. अच्छा, अब इसमें सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला जो कॉन्सेप्ट है वो है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट और GDP का, और ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट. GDP एंड GNP दे आर द मोस्ट कॉमनली यूज इंडिकेटर्स ऑफ द मैक्रो इकोनॉमिक हेल्थ ऑफ एन इकोनॉमी. द GDP इज द मार्केट वैल्यू. इट इज द मार्केट वैल्यू, रिमेंबर दिस इज इम्पॉर्टेंट, मार्केट वैल्यू, नॉट जस्ट सम वैल्यू, सेल वैल्यू. इट इज द मार्केट वैल्यू एट विच इट दैट प्रोडक्ट इज सोल्ड. द GDP इज द मार्केट वैल्यू ऑफ ऑल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड इन एन इकोनॉमी इन अ गिवन ईयर. किसी भी इकोनॉमी में एक साल के अंदर जो एक्टिविटी होती है उसका आखिर का जो नतीजाकार होता है, आखिर जो नतीजा उसका निकलता है, जो आउटपुट की सूरत में, पैदावार की सूरत में, वो जो है उसको GDP कहते हैं. और GDP जो होता है वो मेजर किया जाता है मार्केट प्राइसेस पे, यानी जो मार्केट में उसकी सर्विसेज की या वो जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी जो कीमत होती है वो टोटल करके वो GDP बनता है. द GNP GDP के GNP भी वही करता है जो GDP करता है. सिर्फ फर्क ये है कि इसमें सिर्फ अपने ममालिक के अफराद, अपने मुल्क के अंदर के अफराद जो सिटीजन हैं, शहरी है, उनको कंसिडर किया जाता है, बाहर के लोगों को नहीं कंसिडर किया जाता. उनकी अगर बाहर के लोग इधर हैं और वो काम कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कोई प्रोडक्शन को, सर्विसेज दे रहे हैं, उसको नहीं, GNP में उनको नहीं कंसिडर किया जाता. GNP में खालिस्तान सिर्फ पाकिस्तान के लोगों को, मसलन अगर पाकिस्तान का GNP निकालना है तो सिर्फ पाकिस्तान को ही कंसिडर किया जाता है, पाकिस्तान के बाशिंदों को, बाहर के लोगों को नहीं, हैं भी नहीं इतने. तो इसीलिए इस केस में तो GNP और GDP काफ़ी क्लोज होंगे एस्टिमेट. The GNP does the same thing except for difference that it only counts the citizens of a country in this measure. There are no foreigners in it. When we hear predictions about, it is important to make the distinction between nominal GDP and real GDP. ये as a policy maker, as a policy analyzer, ये आपको एक चीज़ याद रखनी है. कैलकुलेशन की आपको शायद ज़रूरत ना पड़े, वो नंबर्स मिल जाते हैं. आपने नंबर्स देखने हैं GDP के, रियल GDP के, वो स्टेट बैंक की और इकोनॉमिक सर्विस में मौजूद होते हैं, स्टेट बैंक की रिपोर्ट्स में भी होते हैं. लेकिन यू नीड टू डिफ्रेंशिएट बिटवीन नॉमिनल GDP एंड रियल GDP. जो व्हेन वी हेयर प्रेडिक्शंस अबाउट GDP ग्रोथ रेट्स, इट्स रियल GDP, इट्स द रियल GDP दैट पीपल आर टॉकिंग अबाउट. नॉमिनल GDP डज नॉट टेक आउट इन्फ्लेशन फ्रॉम इट्स कैलकुलेशंस, विच मे लुक एन इकोनॉमी लुक लाइक एन इन्फ्लेटेड इकोनॉमी. देखें, अब अगर GDP कि वे दो किस्में हैं, एक होती है नॉमिनल GDP, एक होती है रियल GDP. नॉमिनल GDP जो होती है वो मार्केट प्राइसेस कम्प्लीटली उसको रिप्रेजेंट कर रही है, और अगर मार्केट प्राइस जो होती है किसी भी प्रोडक्ट की वो बढ़ जाती है 10 से 20 रुपए, तो GDP भी कहता है कि जी ये 10 से 20 रुपए बढ़ गया तो ये अब इसकी GDP 20 हो गई है, 10 रुपए बढ़ गई है. रियल GDP जो होता है इन कॉन्ट्रास्ट वो इन चीज़ों को देखता है कि वो प्राइस पे सिर्फ नहीं जाता, प्राइसेस तो बढ़ती रहती है, वो देखता है कि पैदावार कितनी हुई है, असल में कितने यूनिट्स मजीद पैदावार हुई है पिछले साल के मुकाबले में, एक खास समाई वगैरह के मुकाबले में, एक सेमेस्टर के मुकाबले, मतलब क्वार्टर के मुकाबले में. तो रियल GDP इन चीज़ों को देखता है. और दिस इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज यू वॉन्ट टू नो द प्रोडक्टिव कैपेसिटी ऑफ एन इकॉनमी, हाउ इट इज गोइंग, इज इट इंक्रीजिंग, इज इट डिक्रीजिंग. बिकॉज इंक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी और इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, दैट्स द होली ग्रेल ऑफ इकोनॉमिक्स. And without a good economy, country, whatever it is, it's very low in standings. It's very low in international stature. So when we have to talk about GDP, we should be concentrating on real GDP rather than nominal GDP, because nominal GDP problem with it is that makes the economy look a bit inflated. We don't need to go into the details. You just need to know the distinction between these two. Since it is based on market prices,
It indirectly means that growth in GDP means the growth in overall income. And growth in overall income means a growth in overall buying power and expansion of opportunities for consumption. देखिए चूँकि ये मार्केट प्राइसेस पे है, अगर मार्केट प्राइसेस पे मैंने एक प्रोडक्ट खरीदा और मार्केट प्राइसेस पे वो प्रोडक्ट अब एक की बजाय पांच हो गए हैं पिछले साल के मुकाबले, तो जीडीपी बढ़ गया मार्केट प्राइसेस पे एट दैट रेट. अगर वो सेल की जाएगी वो प्रोडक्ट, कोई भी पैदावारी यूनिट जो है वो उसकी उसको सेल किया जाएगा, तो जाहिर है कोई ना कोई उसके मुकाबले में पैसे देगा सेलर को. सेलर जो है वो तो इस तरह के एक्सचेंज हो रहा है जिसमें इनकम ट्रांसफर हो रही है. सो इफ इट इज इंक्रीजिंग एवरी ईयर, इफ द प्रोडक्शन इज इंक्रीजिंग एवरी ईयर, दैट मींस इज दैट देयर इज डिमांड फॉर पीपल, पीपल आर बाइंग सम थिंग्स, पीपल आर बाइंग दोज थिंग्स, एंड ऑब्वियसली दैट दे कैन ओनली बाय थिंग्स इफ द इफ दे हैव द इनकम टू डू दैट. इफ दे डोंट हैव द इनकम दे वोंट बाय इट. अगर हर साल प्रोडक्शन बढ़ती जा रही है और खरीदारी उसकी होती जा रही है, ये किस चीज़ का साइन है? ये इस चीज़ का साइन है कि इकोनॉमी जो है और इनकम जो है टोटल एक इकोनॉमी में वो बढ़ती जा रही है, लोगों की कुव्वत खरीद मजीद बेहतर होती जा रही है. तो दिस ऑब्वियसली इम्प्लाइज एन इंक्रीज इन वेलफेयर. रिमेंबर दैट वी सेड दैट मोर इज बेटर देन लेस फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द कंज्यूमर. हमने एक बात की थी डिफरेंस कर्व बनाते हुए कि जो ज्यादा किसी चीज के ज्यादा होना उसके कम होने से बेहतर है. मैं गुड्स की बात कर रहा हूँ जो हम कंज्यूम करते हैं, उस यूनिट्स की बात कर रहा हूँ. तो उसमें ये हमने एक बात की थी, ये इंडिफरेंस कर्व्स की एक प्रॉपर्टी है, उसमें हमें तफसील में जाने की जरूरत. बट दिस इज अ प्रॉपर्टी ऑफ इंडिफरेंस कर्व दैट मोर यू हैव इज बेटर देन द लेस यू हैव. यू आर बेटर ऑफ विद हैविंग मोर ऑफ अ सर्टेन कमोडिटी. सो this obviously implies an increase in welfare because as income grows you can buy more than what you had previously, than what you could buy previously as income grows. to ye dekhen yahan pe jo income zyada hui hai usse welfare mein kis tarah izafa hua, usse welfare mein is tarah izafa hua ki there are more choices. ab hamare samne zyada choices hai khareedari ki, pehle itni choices nahi thi. pata tha ki income kam hai to ek hi cheez khareed sakte hain, do cheeze hain usme aur cheeze nahi khareed sakte. lekin jab income increase hoti hai wo set of choices jo hota hai na wo increase ho jata hai, it wo badh jata hai. to you can buy more and different, so that increases your welfare because now you can afford more, you can buy more, you can buy better quality. that indirectly means that the overall welfare has increased, and that is through GDP. although GDP has its critics and many countries have introduced GDH, which is gross domestic happiness, as an indicator of welfare, GDP is still widely considered as a good measure. बहुत से ममालिक में ऐसा हो गया है कि GDP चूंकि एक material criteria है, material का मतलब है कि मादी criteria है, पैसे से रिलेट करता है, तो लोगों ने इसको क्रिटिसाइज किया है कि ये सिर्फ पैसे पे तवज्जो देता है और चीज़ों पे तवज्जो नहीं देता. मिसाल के तौर पे खुशी, गम, एतमाद, दोस्ती, इस तरह की चीज़ें. और ये मतलब मिसाल दे रहा हूँ आपको कि इन चीज़ों पे ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है तवज्जो नहीं देता. इन चीज़ों को बांधते हुए बहुत से ममालिक ने अब एक नया मेजर भी शुरू कर दिया. GDP ख़त्म नहीं किया, GDP उधर ही है, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने एक नया मेजर भी शुरू कर दिया जिसे वो कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक हैप्पीनेस, GDH. और इसमें पाइनियर कौन था, सबसे पहले किसने इम्प्लीमेंट किया था? भूटान ने. भूटान एक छोटा सा मुल्क है नेपाल के साथ, उसने इम्प्लीमेंट किया था ग्रॉस. वहाँ पे अब ग्रॉस डोमेस्टिक हैप्पीनेस होती है जो कि सालाना रैंकिंग ऑफ हैप्पीनेस देती है, खुशहाली की रैंकिंग देती है. ये नहीं देती कि कितने मार्केट में कितनी ट्रांजेक्शन हुई है, कितने पैसे पे हुई है, वो खुशहाली का बताती है कि कितने खुशहाल हैं लोग, कितने खफा हैं लोग, क्या हो रहा है. सो दिस इज अ प्रीटी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट. परहैप्स वी गो थ्रू एन आर्टिकल थ्रू इट, एंड इट्स पार्ट ऑफ पब्लिक पॉलिसी बिकॉज एज आई सेड एंड आई हैव सेड मेनी टाइम्स, रिपीटेड मेनी टाइम्स, इट्स अबाउट हैप्पीनेस ऑफ द पीपल, डिग्निटी ऑफ द पीपल, इट्स अबाउट इंक्रीजिंग देयर सेटिस्फैक्शन. सो gross domestic happiness is as much as a public policy, its applying is as much as a public policy as the gross domestic product is. unemployment and inflation are other two major indicators at the macro level. ye aur bade qaumi satah ke jo indicators hain,
ये भी बड़े इंडिकेटर्स हैं किसी भी इकोनॉमी की हेल्थ और वेलफेयर बताने के लिए। अब ज़्यादा लोग है ना अनएम्प्लॉयड होंगे तो फिर क्या होगा, टोटल जो यूटिलिटी है, टोटल सेटिस्फैक्शन इन नेशन है, उसके मेरे आपके ख्याल में उसको क्या होगा, टोटल वेलफेयर इन नेशन वो मुतासर होगी, क्योंकि इनकम, अगर नौकरी नहीं है तो इनकम नहीं है, इनकम नहीं है तो यू कैन नॉट बाई। सो इट्स अनएम्प्लॉयमेंट इज़ डेंजरस इन दैट सेंस बिकॉज इट डजन लीड टू फुलफिलमेंट ऑफ द पोटेंशियल। एंड इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन का आप बार बार सुनते हैं, इन्फ्लेशन है क्या? इन्फ्लेशन जो है वो एवरेज राइज इन प्राइजेस है, माइंड यू दिस इज नॉट टिपिकल राइज इन प्राइजेस, दैट्स एन एवरेज राइज इन प्राइजेस। बाय एवरेज राइज इन प्राइजेस आई मीन दैट यू एवरेज इट आउट ओवर टाइम, कि जी पिछले साल जो है या 6 महीने पहले जो है कीमतें किसी चीज़ की इतनी थी, अब वो इतनी हो गई है, तो उसका एक एवरेज निकाल लेते हैं, वो उस पहले वाले 6 महीने को जमा करके बाद वाले 6 महीने उन दोनों का एवरेज निकाल के 200 डिवाइड कर दिया, तो फिर पता लग गया कि क्या हो रहा है यहाँ पे। तो ये इन्फ्लेशन जो है ये दिस इज़ एन एवरेज राइज इन प्राइसेस। एक फूड बास्केट बनाई होती है, आई वोंट गो इन लॉट ऑफ डिटेल, मैं ऐसे सिंपली इसको दो तीन अल्फाज में बयान करने की, दो तीन पैराग्राफ्स में बयान करने की कोशिश करूंगा कि ये जो ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स वगैरह या स्टेट बैंक जो होता है वो इन्फ्लेशन की फिगर के साथ आता है। तो बेसिकली कुछ अशिया होती हैं जो कि हर घर में इस्तेमाल होती हैं, मसलन सब्जी होगी, साबुन हो गया, दालें होगी, ये चीज़ें जो है फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल होती है, तो उनको उनका एक तखमीना लगा के उनकी कीमत देखी जाती है कि उनकी कीमत ओवरऑल क्या बढ़ गई है या कम हो गई है। जब उनकी कीमत देख ली जाती है तो कि बढ़ गई है या कम गई है, तो उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है, उसको कंबाइन करके कहा जाता है कि अफराते ज़र की शरह बढ़ गई है या कम हो गई है। इन्फ्लेशन मतलब हैज़ इंक्रीज और डिक्रीज, इट इज़ द एवरेज प्राइस लेवल। इन नाउ इन दैट बास्केट ऑफ गुड्स, माइंड यू सम ऑफ द कमोडिटीज मे हैव मे एक्सपीरियंस डिक्लाइन इन प्राइसेस, और दे आर देयर प्राइस फॉल्स, बट इट माइट बी ऑफसेट बाय द इंक्रीज इन प्राइसेस। सो इफ देर इज इन्फ्लेशन दैट मीन्स दैट देर हैज बीन एन ओवरऑल जनरल राइज इन एवरेज प्राइस लेवल, नॉट स्पेसिफिक प्राइस लेवल। स्पेसिफिक तो वो किसी कमोडिटी के साथ होगा, लेकिन यहाँ पे सारी चीजें कुछ गुड्स इकट्ठा करके उनको ये इन्फ्लेशन बना लिया गया और उसको ट्रैक किया जा रहा है इन्फ्लेशन कितनी। द माइक्रो लेवल इंडिकेटर्स आर मोस्टली एम्ड एट दोज मेजर्स दैट आर क्लोजली टाइड टू ह्यूमन डेवलपमेंट एंड सोशल स्टैंडिंग। These including indicators such as percentage of population that is literate, access to basic services like health, consumption of electricity, percentage of population with access to clean drinking water. These kind of indicators can be found in the UN, published in the UN Human Development Index. ये एक नया कॉन्सेप्ट है, which is an altern not इतना मतलब हमारे लिए पढ़ने के लिए नया कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये तो है तो काफी अरसे से हम विच इज एन अल्टरनेटिव टू मोर मटीरियल मेजर्स लाइक GDP। ये हमने मैक्रो लेवल के इंडिकेटर्स पढ़े, GDP, GNP, अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन, उनको डिस्कस किया। माइक्रो लेवल पे यानी छोटे लेवल पे भी इनिशिएटिव्स हैं, मतलब इस तरह के बेसिक इंडिकेटर्स हैं। अब बेसिक इंडिकेटर्स क्या हो गए? बेसिक इंडिकेटर्स ये हो गए कि हमारे इलाके में कितने महल्ले हैं और उसमें कितने महल्लों में बिजली अवेलेबल है, बिजली के बल्ब लगे हुए हैं, क्या इलेक्ट्रिसिटी सारों को मिल रही है, पाकिस्तान में हर जगह इलेक्ट्रिसिटी मिल जाती है कि नहीं मिलती, वेलफेयर से उसका ये ताल्लुक है कि जब बिजली होगी तो कोई एटलीस्ट, अगर एसी नहीं चला सकते पंखा तो चलेगा ना, ट्यूबवेल चलेगा, पंखा चलेगा, उससे कोई ना कोई कारोबार खुल सकता है, तो उससे वो जनरल वेलफेयर में इजाफा होता है। परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन विद एक्सेस टू क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, ये क्यों जरूरी है? इसलिए जरूरी है एज अ पब्लिक पॉलिसी के बहुत सी बीमारियां जो यहाँ पे पैदा होती हैं, तकरीबन 80-90% बीमारियां वो साफ पानी ना पीने से पैदा होती है, अगर आप किसी डॉक्टर से पूछे वो आपको ये बताएगा। तो और पाकिस्तान में ऑलमोस्ट क्रिटिकल हो गया कंडीशन के लोगों के पास अब पर कैपिटा बहुत कम पानी रह गया। अगेन कोई इसको किसी के कान पे जू ही नहीं रहेंगी, वही वाली बात है। मैं आपको एक आर्टिकल, वी विल गो थ्रू एन आर्टिकल ऑफ वन ऑफ द ऑस्ट्रेलियन सिटीज दैट डजंट रिसीव मच ऑफ रेनफॉल बट येट देर इज नो शॉर्टेज ऑफ वाटर ओवर देयर एंड वी विल सी हाउ दे डू इट, दैट्स लुकिंग एट अ पब्लिक पॉलिसी टू।
Percentage of population with access to clean drinking water, access to basic services like health consumption and electricity. These kind of indicators can be found in the UN published Human Development Index. Human Development Index जो है ये आप देखें, ये material development की बात नहीं है, ये human development की बात कर रहा है, human capital की बात कर रहा है कि लोगों को जो है वो किस तरह equip करें कि situation, नई situation, नई economic situation या नई technical situation जो है उनसे deal कर सके. It's about developing human potential. ये जो human published UN published Human Development Index होता है, इसमें दो तीन जिस तरह मैंने ऊपर मेंशन किए कि बिजली कितने लोगों के पास है, साफ पानी कितने लोग पी रहे हैं, गैस किस किस को अवेलेबल है, ये चीज, और लिटरेट कितने हैं लोग, मतलब पढ़े लिखे ख्वानदा माशरा है या ना ख्वानदा माशरा है. तो ये चीजें जो है ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, जाहिर है इस पर अच्छी परफॉर्मेंस जो है इट टेक्स यू अबव. लोग आजकल इसको बड़ा सीरियसली लेते हैं, इसको लोग पीपल टेक यू अबव इन दैट कैटेगरी इफ यू डू वेल, इट मीन्स दैट योर वेलफेयर हैज इंक्रीज. इट हैज बीन पब्लिश सिंस 1990 और मे बी 1980s, द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स. इफ यू गेट द चांस, गो टू द यूनाइटेड नेशन वेबसाइट एंड सी वेट you can get in, you can get the latest human development report. Do read that, it's a good report. I've read a bit of it, I haven't read all of it, but I might even ask questions from that. The latest human development report, you can download it from the website of United Nations. It's a wonderful report, it has got a lot of criteria. Aapko wo criteria bhi nazar aa jayenge ki kaun kaun se kis kis pe wo log jo hai human development ko measure karte hain, gauge karte hain. So do read that. So with this we come to the end of this lecture, which was for most of the part, in fact it was theoretical in nature. हम लोगों ने थ्योरी से डील किया, अभी आगे जाके हम इसी थ्योरी से रिलेटेड या अभी जो हमने जो थ्योरीज पढ़ी हैं उससे रिलेटेड ग्राफिकल एनालिसिस करेंगे, और दो तीन और चीज़ें जो मैं कवर करना चाहता हूँ कोर्स में वो रह गई हैं, वो भी कर लेंगे इंशाल्लाह ताला आने वाले लेक्चर्स में. सो स्टे पुट, स्टडी हार्ड. There are more things coming your way. Try to remain intact with these kind of things. Varna ekdam aakhir mein taiyari karna mushkil ho jata hai. So hopefully until the next time you guys will enjoy your whatever you are doing, and till that time goodbye and Allah Hafiz.